हरे कृष्णा আপনারা আজকে গুণ্ডিচা মাঝি মাঝে চলছে আমরা যখন যাই তখন মন্দির বন্ধ ছিল আমরা দেখলাম যে মন্দির তো বন্ধ আছে ভিতরে তো বসে আমরাও ফিরে আসছিলাম আপনার মহারাজ জানে আমাদের উড়িষ্যাতে আমাদের যে প্রধান চ্যানেল সর্বপ্রথম চ্যানেল প্রার্থনা চালু প্রসিদ্ধ চ্যানেল ওই চ্যানেলতে মহারাজের প্রত্যেক দিন কথা আসে খুব ভালো ভালো কথা আসে জীবে কিবে সুখ পাবে ভগবান আছে কি না আমরা কৃষ্ণের পুজো করব কেন অনেক তো দেবাদেবী আছে কৃষ্ণ পুজো করার কি দরকার কখনো কখনো আমরা ভক্তি জগতে এসে না কখনো কখনো কনফিউজ হয়ে যায় কেন যদি ভজন করতে করতে একটু যদি এপিগেটিভ হয়েছে পাঁচ থেকে চুন কাটছে হ্যাঁ যদি একটু সংসার একটু কষ্ট এসছে না খাওয়া দাওয়া ছাড়বো না ঘোরা ছাড়বো না কিন্তু মালাই ছাড়বো প্রথম ভজন ছাড়ার জন্য বসে আছি বুঝতে পারলেন তো এখানে আমরা তো ভজন করছি কিন্তু জীবনে কেন দুঃখ কষ্ট আসছে কি করে সেই ভগবানকে আমরা পেতে পারবো আমি এই যে সমস্ত বিষয় নিয়ে না আমাদের মহারাজ খুব ভালো ভালো ওই টিভির মধ্যে মনে হচ্ছে আমাদের গৌরী সম্প্রদায়ের মধ্যে এবার যত কার টিভির মধ্যে কথা আছে বিশ্ব যে কথা শুনবে কিন্তু আমাদের মহারাজ ভক্তিবেদান জি বোধহয় মহারাজ এনার কথা টিভিটা আছে এখন তিনি কি করছেন কলেক্টরের কাছে ফোন করছে কেন এই মন্দিরকে বন্ধ থাকলো মহাপ্রভু সময় থেকে তো আমরা সবাই মহাপ্রভু তিনি পরিকেন্দ্রে গিয়ে ওই গুন্ডিচা মন্দির মার্জন করছে তখন থেকে বিধিটা চলে এসছে এখানে এসে তোমরা দুজন ভিতরে নিয়োগ করছো মহারাজ তুমি কলেক্টর কাছে ফোন করে আর যে প্রার্থনা চ্যানেল না মেন চ্যানেল উঠাতে ওর যে মালিক কাছে ফোন করে তখন পুলিশের কাছে পৌঁছে আয় আর ওখান থেকে বলে ঠিক আছে বলে না ওখান থেকে বলে বলছে সবাই আমরা সেই গুণ্ডিচা মন্দিরের মধ্যে প্রবেশ করে তার মন্দিরে মার্জন করলাম এই জন্য আমাদের শুরু ভক্তি বেদান সিং বোধহয় মহারাজ তিনি আগে সংস্কৃত কলেজ টিচার থেকে কিন্তু ওই টিচার সিং ছেড়ে দিয়ে তিনি মহারাজের কাছে আসে ও ভালো সংস্কৃত জ্ঞান আপনি যে ভাষায় ক্রিয়া জ্ঞান আছে বাংলা হিন্দি ইংলিশ মহারাজ অনেক ভালো জানেন আর এখন মহারাজ আমাদের জয় শ্রী দামোদর গৌরী মঠের এখানে তিনি মেন ব্যক্তি ওখানে সুন্দর মন্দির আছে এখানে তিনি আপনাদেরকে তিনি হিন্দি ভাষায় বলবে আপনারা হিন্দি বুঝতে পারেন তো আমি টিভি কারণ টিভি দেখে দেখো এর মহারাজ এখানে হরি কথা বলেন ভক্তি বেদান সিং বোধহয় হরে কৃষ্ণ বন্দে গুরু পদদন্দন ভক্তবৃন্দ সমন্বিতম শ্রী চৈতন্য প্রভু বন্দে নিত্যানন্দম সহোদিতম শ্রী চৈতন্য প্রভু বন্দে শ্রীনন্দনন্দনম বন্দে রাধিকা চরণদ্বয়ম গোপীজন পরিবৃতম বৃন্দাবন মনোহরম শ্রীকৃষ্ণ চৈতন্য প্রভু নিত্যানন্দ শ্রী অদ্বৈত গদাধর শিব সাদে শ্রী গৌর ভক্তবৃন্দ
बोलो हरे कृष्णा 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 हरे परम आराध्यतम गुरुपाद पद्म नित्यलीला प्रविष्टम विष्णुपाद अष्टवेदांत नारायण गोस्वामी महाराज एवं पूज्यपाद आनंद कोटि वैष्णव वृंद रूपानुग गौड़िया गुरुवर्ग सबके चरण को दंडवत प्रणाम मुझे हरे की कृपा प्रार्थना करता हूँ। परम पूज्यपाद भक्ति रंजन सागर गोस्वामी महाराज जी पूज्यपाद भक्ति प्रधान श्रीधर महाराज जी पूज्यपाद संजय प्रभु अन्य वैष्णव पूज्यपाद भक्ति प्रणत मुनि महाराज जी भक्ति संबंध मुनि महाराज जी पूज्यपाद विष्णु महाराज नंदनी पादगण समस्त वैष्णव वृंद भक्त वृंद माताएं सबके चरण में उनका यथार्थ प्रणाम शुभकामनाएं। आज की विशेष तिथि है गुंडीचा मंदिर मार्जन। चैतन्य महाप्रभु की समय से वो राज कर्मचारी उससे पहले राज कर्मचारी लोग सफाई करते थे गुंडीचा मंदिर को, लेकिन महाप्रभु के समय में महाप्रभु बोले गुंडीचा मंदिर हमारे जगन्नाथ जी का प्रिय मंदिर है, गुंडीचा मंदिर को तो मार्जन साधकों को करना चाहिए, तो हम लोग हम लोग वही मार्जन करना चाहिए। तो आज जो ऑफिसर हमारे साथ बात किए वो भी यही बात बोले थे कि भाई देखो पहले मंदिर साफ सुथरा नहीं हो पाता था तो वैष्णो लोग जाते थे साफ करते थे, और अभी तो हमारे कर्मचारी लोग पूरा मंदिर साफ कर दिए, कलर कलर भी कर दिए, सफाई करना कोई जरूरत नहीं आप लोग। तो फिर हम लोग ने बताया कि भाई देखो ये महाप्रभु की समय से होते आ रहे सब लोग की भावना के साथ जुड़ा हुआ है चीज है, ये मंदिर साफ हो गया महिला है महिला अभी नहीं है सफाई करना जरूरत है ये चीज नहीं है, भावना है परमार्थिक जगत में भावना बड़ी चीज है, तो इसलिए हम भावना के ऊपर कुठाराघात करना जरूरत ठीक नहीं होगा, आप लोग छोड़ देना अच्छा है। तो चलो जो भी है महाराज जी सब गुरुदेव की कृपा और महाराज जी की इच्छा से तो सब कुछ हुआ, ये बड़ी चीज है लेकिन गुंडीचा मंदिर मार्जन। लेकिन दुख की बात ये भी हो गया कि उसी समय महाराज लोग कथा कर रहे थे, कुछ बार हमारे संजय प्रोसेस कथा कर बोल रहे थे उस समय, और सारी वैष्णव लोग आते थे वहां, सारी वैष्णव का दर्शन एक साथ हो जाता है, लेकिन दुखी बात है कोई वैष्णव पहले गए और खुला नहीं सब वापस आ गए। और हम लोग का भी हरि कथा जो गुंडीचा मंदिर मार्जन का अच्छा कथा होता था पूरा एक घंटा तक वहां पर, वो भी हो नहीं पाया। हम लोगों ने सोचा कि देरी चलो दर्शन में चले गए शायद बाद में बंद कर सकते, फिर अंदर गए तो कथा हो नहीं पाई, और गुंडीचा इंद्र सरोवर में चले गए वहां भी कथा हो नहीं पाया। तो अभी तक आया मुझे लग रहा है कि संजय प्रभु जो बोलना है गुंडीचा मंदिर बोलेंगे। वास्तव में चित्तरूपी दर्पण का मार्जन करने का जो आज का दिन है, हमारे श्री भक्ति वेदांत त्रिपुर गोस्वामी महाराज कहते थे ये शाम को गुंडीचा मंदिर मार्जन इसलिए एक दिन के लिए नहीं है, रोज गुंडीचा मंदिर मार्जन होना चाहिए। जैसा श्री प्रभुपाद कहते थे व्यास पूजा एक दिन के लिए नहीं होता है रोज का होता है, तो ये गुंडीचा मंदिर मार्जन भी साधकों को अपना चित्त में हृदय में भगवान को बैठाने के लिए मनोरूपी दर्पण को मनोरूपी मंदिर को मार्जन करना रोज का काम है। और मार्जन की क्रिया को मंदिर मार्जन आदो पहले मंदिर मार्जन ही है, और मार्जन करने से राधारानी भी प्रसन्न होती है, श्यामानंद प्रभु मार्जन किए राधारानी कृपा किए, इसलिए चैतन्य महाप्रभु बोले क्षेत्र दर्पण मार्जन। तो मार्जन क्रिया चैतन्य महाप्रभु ने शिक्षा दिए
कि अपना चित्त को शांत उज्जवल और निर्मल करने के लिए आज ही दिन संकल्प लेने का तिथि है और ये गुंडीचा मंदिर माध्यम हमारे भाषा कोश में गुंडीचा मतलब ही प्रिय है। जैसा हमारे उड़िया में है रामचंद्र जी की जो चूहा है उसको कहते हैं गुंडीचा मतलब प्रिय चूहा है प्रिय गुंडीचा गुंडीचा मंदिर और जगन्नाथ जी का जो प्रिय यात्रा है वो है गुंडीचा यात्रा और जो मंदिर भी है उसका भी नाम है गुंडीचा मंदिर क्योंकि प्रिय मंदिर अपना जन्म वेदी कहते हैं वहाँ जन्म स्थान है और वृंदावन ऐसे ही प्रिय है इसलिए उसी स्थान को भी वृंदावन कहते हैं ठाकुर जी का प्रिय स्थान है वृंदावन। तो ये वृंदावन को प्रिय स्थान को सबका प्रिय होती है हृदय हृदय का मार्जन करना आज के दिन का संकल्प लेने का दिन है। गुंडीचा गुंडीचा यात्रा जे जपन की मनोकामा ते सर्वे सर्वज्ञानम प्राप्नुवन्ति फलम् स्कंद पुराण में ये भी बात कहा गया गुंडीचा इतना प्रिय है केवल गुंडीचा गुंडीचा शब्द भी कोई किसी रथयात्रा की तिथि पर गुंडीचा मार्जन की तिथि पर कोई बोल दे तो भी उनका जितने सारी शो अश्वमेध यज्ञ करने का जो फल है उनको वही फल प्राप्त हो जाती है। तो चैतन्य महाप्रभु गुंडीचा मंदिर हर साल मार्जन करते थे सब भक्त लोगों को लेकर के और इसलिए सारे भक्त लोग आज सुबह जाके मंदिर मार्जन करते हैं। तो महाराज जी के अनुभूति में आज भी हम लोग गए थे और विशेष करके श्री प्रभुपाद भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर प्रभुपाद ये गुंडीचा मंदिर मार्जन की जो रहस्य है श्री चैतन्य चरितमृत ग्रंथ की उन्होंने अपना भाष्य में लिखा है बड़ी सुंदर से किया कि भक्ति जगत में भक्ति क्या है जानना भक्ति क्या नहीं है उसको जानना पहला बात है और भक्ति का बाधक तत्व क्या क्या है। गुंडीचा मंदिर मार्जन मतलब गुंडीचा मंदिर की अपना प्रिय मंदिर को अपना हृदय को इसी प्रकार साफ कर लेना है नष्ट प्रायेषु अवधेषु नित्यं भागवत सेवया भगवती उत्तम श्लोके भक्ति भवती नैष्ठिकी जो अपना हृदय को इतना साफ कर लेना चाहिए अभद्र इतना नष्ट हो जाना चाहिए भगवान और जब नष्ट हो जाती है प्राय नष्ट हो जाए प्राय बहुरात प्राय प्राय शब्द है ज्यादा से ज्यादा मतलब 90% पूरा जो अनर्थ दूर हो जाती है। इसलिए माधुर्य काव्य में भी यही बात है कि अनर्थ निवृत्ति का जैसा एक देश भक्ति भी बहुदेश भक्ति भी उसके बाद आती है प्राय की। प्राय की मतलब क्या है प्रायतः बहुरात अधिकांश मल साफ हो गया हृदय से। तो मल क्या है चैतन्य महाप्रभु विशेष करके महाप्रभु के पार्षद श्री रूप गोस्वामी पाद कहते भक्ति में यही सब मैला है क्या है अन्याभिलाषिता शून्यम ज्ञान कर्म जनामृतम आनुकूल्येन कृष्णानुशीलनम भक्ति अन्याभिलाषिता शून्यम भक्ति में जो बाधक वस्तु है जीव का अपना इंद्रिय तोषण करने के लिए तृण से लेकर के ब्रह्मा पदवी तक जो प्रार्थना है पाने के लिए चाहवट है इच्छा है कृष्ण इतर वस्तु की प्राप्ति की इच्छा है अन्य अभिलाषा है और वही अभिलाषा ही जीव को भक्ति पथ से विमुख करके दूसरे रास्ते में ले जाती है। और गुंडीचा मंदिर मार्जन करने के समय महाप्रभु ने पहले क्या किया घास को निकाला जैसा हमारे महाप्रभु भी कहते हैं चैतन्य चरितमृत में कहते हैं कि उपशाखा बढ़ी जाए उपशाखा बहुत ज्यादा घास है मतलब अन्य विलास है जिनके अंदर अनेक प्रकार की इंद्रिय तर्पण करने की जो लालसा है उसको निकालना है। महाप्रभु पहले इसलिए बोले भक्त लोगों को जितने सारी घास है सब पहले निकालो और घास निकालने के बाद अंदर महाप्रभु ने देखा कि सब धूल बैठा हुआ था चारों तरफ धूल ही धूल है। तो धूल जैसे आती है हवा में उड़ करके आती है प्राप्ति हो गई और उसके ऊपर लोभ आ और भय इसलिए है कि अगर कोई दूसरा देवादेवी को पूजा ना करे दूसरा कुछ कर्मकांड का पद्धति ना करे क्या फिर अपराध नहीं हो जाएगा हमारे ऊपर कुछ गलती नहीं हो जाएगी और कोई देवादेवी हमारे ऊपर असंतुष्ट हो जाएगा कुछ गलती कर हमारे ऊपर कुछ असंतुष्ट हो जाएगा नुकसान कर लेंगे भय होते
तो ये जो भय है, भय से लोभ से व्यक्ति कर्म मार्ग में प्रवृत्त हो जाती है और मंदिर जाते हैं, भगवान की सेवा करते हैं, लेकिन रास्ते में कोई भी मांगा, चाहे शराब पीने वाला क्यों ना हो, 10 रुपया उनको भी दे दो, क्योंकि देने का फल भी मिलेगा, भक्ति जा रहे करें उसका फल भी मिल जाएगा। दोनों की तरफ लोभ होती है, इसके कारण हम जो कर्म करते हैं यही प्रवृत्ति धूलि के स्वरूप। धूलि क्या करती है, जैसा मंदिर को जिसमें भगवान बैठे मंदिर को ठप देता है, चित्तरूपी दर्पण को ये कर्म कांड में प्रवृत्ति की जो धूलि है वो ढक देता है। तो महाप्रभु बोले उस पर इंद्रद्युम्न की सरोवर से, जहाँ प्राचीन सरोवर है और वहाँ के जल के द्वारा इस धूलि को साफ कर सकते, यानी कर्म कांड में के जो प्रवृत्ति के कारण लोभ और भय के कारण साधक जब कर्म में प्रवृत्त हो जाता है वही सबसे बड़ा असुविधा होती है, भक्ति अपना हृदय को ढक देता है, महिला का हृदय वही उसको साफ करो धूलि। लेकिन अब धूलि पर तो साफ हो गया, फिर जीव के अंदर मुक्ति प्राप्त करने की इच्छा के कारण ये दुख से कैसे निवृत्ति होगा, इसके कारण ज्ञान में प्रवृत्ति होती है, ज्ञान मार्ग, ज्ञान कर्म अनावृतम वही आवृत कर देता है भक्ति को, इसलिए महाप्रभु बोले उसको अनावृत करना है, ज्ञान को छोड़ना है, और मुक्ति प्राप्ति के लिए जो ज्ञान मार्ग है वही जीव के अंदर कंकड़ की तरह बैठ जाता है। मतलब मुक्ति की अगर इच्छा हो और फिर भगवान को लाए बुलाए तो वैष्णव हृदय सदा गोविंद विश्राम, भगवान जहाँ विश्राम करेंगे, और कोई बेड में हमारे परम गुरुदेव कहते थे कि कोई चलो भक्ति प्रज्ञान केशव गोस्वामी महाराज वैष्णव हृदय में भगवान के विश्राम करते हैं, कर्मियों ज्ञानी योगियों के अंदर हृदय में भगवान के लिए विश्राम करते हैं, क्योंकि उन लोगों की अभिलाषा है तो भगवान वहाँ ऑर्डर कैरियर बन जाते हैं, कुछ इच्छा है तो भगवान ही पूर्ण करके जाएंगे, उनके लिए काम करना पड़ेगा, लेकिन भक्त का इच्छा कुछ नहीं, तत् सुखे सुखी कम उनकी सुख अभिलाषा है। इसलिए ज्ञान जो क्या है मुक्ति की कामना है, और मुक्ति कामना क्या है वह कंकड़ के स्वरूप, जब धूलि निकाल दिए गुंडीचा मंदिर में कंकड़ डर गया तो रास्ता में हो सब जगह, तो कंकड़ महाप्रभु बोले वही सबसे भगवान के लिए वो कैतव है, वो छलना है, मुक्ति कामना करके भगवान की सेवा करने की इच्छा कैतव है, छलना जैसा है। अज्ञान कमेरा नाम कहिए कैतव भक्ति मुक्ति सिद्धि वांछा आदि सब तार मध्य मुख्य वांछा कैतव प्रधान, ये मुक्ति वांछा है जहाँ है कि कृष्ण भक्ति है अंतर ध्यान, वो तो अपना सुख चिंता के लिए लग गए और भगवान की सुख चिंता क्या करेंगे, इसलिए कहते हैं ना वैकुंठ में भी भगवान केवल उनको अपना सुख की कामना रहती लालसा रहती है, पंखा करे तो मुझे सुख हो रहा है इसलिए पंखा करो अपने, लेकिन वैकुंठ में इसलिए भगवान को पसीना नहीं छूटता, वैकुंठ में भगवान को भूख नहीं लगता, इसलिए ब्रज में भगवान को भूख लगता है, क्योंकि ब्रज में साधक की भगवान को खिलाने पिलाने की सेवा करने की लालसा है, इसलिए भगवान को भूख प्यास होती है ब्रज में, इसलिए हरे कृष्ण। तो ये मुक्ति वांछा को ही कंकड़ के स्वरूप कहा गया, ये ज्ञान जो है उसको भक्ति में स्थान नहीं, उसको निकालना है। अगर गुंडीचा मंदिर मार्जना में इसको निकालने के बाद महाप्रभु बोले और भी कुछ कुछ रह गए, जैसा दाग रह गया सिंहासन में, महाप्रभु जिनको कपड़ा के द्वारा उनको साफ किया, वो दाग क्या है लाभ पूजा प्रतिष्ठा ये सब कुछ है, उसको महाप्रभु ने बोले कुटी नाटी ये सब कुछ जितना थोड़ा वो तो चीज है अपना सुख इच्छा उसको भी साफ कर, और महाप्रभु ने अपना उत्तरी के द्वारा साफ किया, तो महाप्रभु आगे बैठ लिए सुजोग्य हो गया, शीतल हो गया और निर्मल हो गया और उज्ज्वल भी हो गया, इसलिए चित्तरूपी दर्पण को घास को निकालने से यानी अन्य अभिलाष निकालने से चित्त निर्मल हो जाती, और फिर मुक्ति कामना को जो जीव छोड़ देती है फिर शांत हो जाती है, और फिर जो कुटी नाटी अगर कुछ रहता है थोड़ा वो उसको अगर कोई साफ कर देते हैं तो चित्त रूपी दर्पण उज्जवल हो जाती है, जिसमें स्वरूप सिद्धि और वस्तु सिद्धि प्राप्ति के लिए यानी भगवान उसी हृदय में विराजमान करते हैं, किंतु
चलो रे मन वृंदावन हे वृंदावन से हमारे अभी संजय प्रभु जी बोलेंगे आप जान ना चिन्हे ना अपने हाँ अनेक लोग जाने पठे आके ना पूरी वृंदावन पठे थके खूब सेवा करे अनेक सेवा करे और हमारे ग्रंथ इन प्रकाश करें जत मंदिर ग्रंथ बहु बाद खूब भलो भलो सूक्ष्म सूक्ष्म विचार खूब भलो भलो विचार बोल एन शुनबे अपना हिंदी हिंदी बुझते तो अपना हिंदुस्तान ना पाकिस्तान जरा हिंदुस्तान करा तो हिंदी बुझे और जरा पाकिस्तान हिंदी बुझते पार्टी बुझते हरे कृष्णा राधिकाली कृपा सिंधु पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः श्रीकृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि श्री गौर भक्त वृंद हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। मैं सर्वप्रथम अपने परम आराधितम गुरु पाद पद्म जगत गुरु नित्य लीला प्रविष्टम विष्णु पाद अश्रुत अश्रु शिष्यमत श्रील भक्ति वेदांत नारायण गोस्वामी महाराज जी के श्री चरण कमलों में श्रील भक्ति विज्ञान भारती गोस्वामी महाराज श्रील भक्ति वेदांत विक्रम गोस्वामी महाराज एवं श्रील भक्ति वेदांत वामन गोस्वामी महाराज जी के श्री चरण कमलों में मेरा अनंत कोटि दंडवत प्रणाम। समस्त रूपान गुरु परंपरा श्रील प्रभुपाद सबके चरणों में मेरा जथा जो दंडवत प्रणाम। उपस्थित परम पूज्य पाद श्री भक्ति रंजन साई महाराज जी पूज्य पाद मुनि महाराज जी अनंत त्रिनंदन जी पूज्य पाद विष्णु महाराज जी हमारे दिश कृष्ण प्रभु अनन्य ब्रह्मचारी जी वैष्णव वैष्णव जी हमारे पूज्य पाद बोधायन महाराज जी सबके चरणों में मेरा जथा जो दंडवत प्रणाम। हरे कृष्ण एक तो आगे भावना बोलते दुनिया आयता कथा बोलते इच्छा करते मन हमारे ठाकुर प्रभु पादिष्ठा भक्ति सिद्धांत सरस्वती गोस्वामी ठाकुर तिनि एक भालो कथा बोलते हैं। तिनि बोलते हैं कर्मी संप्रदाय आदर्श आलादा राशि ज्ञानी संप्रदाय आदर्श आलादा राशि भक्त संप्रदाय आदर्श होलो तनादपि सुनिष्ठा बुझते पारछेन तो कर्मी जारा कर्मी तादेर आदर्श आलादा आछे जारा ज्ञानी तादेर आदर्श आलादा आछे किंतु जारा भक्त तादेर आदर्श होलो त्रिनादपि सुनिष्ठा माने जे जोतो परिमाणे त्रिनादपि सुनि छोटे पेरे छे से तोतो परिमाणे उन्नत भक्त बुझते पारछेन तो एक कथाटा केन बोललाम जखनई आमरा आमादेर पूज्यपाद भक्तिरंजन सागर महाराजेर काछे जाई तखनई आमरा ए प्रभुपादेर आदर्शटा नाख्या करते पाई बुझते पारछेन तो আমরা শুনেছিলাম যে শ্রীমদ ভক্তিলোর ধারা কোনোদিন অবরুদ্ধ হবে না আমাদের প্রভুপাদ বলতেন মহাপ্রভু তার নিজজনকে হ্যাঁ সেই আদর্শবান পুরুষদেরকে আদর্শবান ভক্তকে আদর্শবান বৈষ্ণবকে সবসময় জগতে রাখবেন সবসময় এই কথাটা আমরা এখন পর্যন্ত লক্ষ্য করতে পারি। এখন আমরা যখন পূজ্যপাদ মহারাজের কাছে যখনই যাই যেখানেই যাই তখন আমরা ত্রিনাদপি শুনি আদর্শের হ্যাঁ যে মহারাজ আমাদের একটা মূর্তিমান স্বরূপ সেটা বললে কোনো অতিশক্তি হবে না সে আদর্শ আমরা যখন লক্ষ্য করি তখন মনে একটা ভাব আসে এখনো মহাপ্রভুর এই সম্প্রদায় প্রভুপাদের এই সম্প্রদায় এখনো আদর্শবান পুরুষ আছেন আর সবসময় থাকবেন ঠিক আছে। এখানে আমরা পূজ্যপাদ মহারাজের পূজ্যপাদ ভক্তিরঞ্জন সাগর মহারাজের চরণে আমাদের অনেক অনন্ত কোটি দণ্ডত প্রণাম। আমাদের পূজ্যপাদ শ্রীধর মহারাজ তার কাছে যখনই আমরা যাই দেখি আমাদের গুরু মহারাজের হৃদয়টা ছিল খুব উদার খুব উদার। আমাদের গুরু মহারাজ ছিল ভক্তিবেদান্ত নারায়ণ গোস্বামী মহারাজ তার থেকে অনেক ছোট যারা থাকতেন ছোট শিষ্যের মতন তাকে অনেক ভজনের জন্য উৎসাহ দিয়ে তাদের অনেক খুব প্রশংসা করে তাদেরকে অনেক ভজনে উৎসাহ দিতেন। আমাদের পূজ্যপাদ শ্রীধর মহারাজ আমাদের গুরু মহারাজের প্রচুর সেবা করেছেন প্রচুর সেবা করেছেন তিনি বাস্তব পরিমাণে গুরু মহারাজের সঙ্গ কৃপা
লাভ করেছেন। কেননা গুরু মহারাজের সেই আদর্শটা যাদের জীবনে দেখা যাচ্ছে, সেই আদর্শ দ্বারাই আমরা বুঝতে পারবো যে কে বৈষ্ণব কে ভক্ত কত পরিমাণে গুরুদেবের সঙ্গ লাভ করেছে। এই জন্য পূজপা শ্রীধর মহারাজের চরণে আমরা আমাদের প্রণাম। এখন একটু 5 মিনিট আমি হিন্দিতে বলে দিই, বুঝতে পেরেছেন তো আপনারা? আমরা তো বাঙালি নয়, একটু কিছু গুরু বৈষ্ণবের কৃপায় বাংলা শিখেছি, যদি কোনো ভুল ত্রুটি হলে আপনারা আমি শুনে ক্ষমা করে দিলেন। हम लोगों ने पूज्य पाद बोधायन महाराज जी के मुख से 19 आमंदिर महाजन की लीला को श्रवण किया। महाराज जी ने बड़े सूक्ष्म रूप में 19 आमंदिर महाजन की लीला और लीला का जो रहस्य है, हमारे प्रभुपाद जी ने अपनी टीका में जो सब बातों को कहा है उनको महाराज जी ने बड़े सुंदर रूप में बताया है। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 बड़े ही सुंदर सार गर्भित उपदेश दिया करते थे। गुरु महाराज जी बताया करते थे, श्री चैतन्य महाप्रभु जी ने गुंडीचा मंदिर महाजन की लीला के द्वारा हम जगत जीवों को यह शिक्षा प्रदान की है, कृष्णो उपवेशो पैगम चकारा। यदि कोई कृष्णो उपवेशो अपने हृदय में कृष्ण के बैठने के योग्य स्थान प्रस्तुत करना चाहते हैं, यदि कोई अपने हृदय में कृष्ण को विराजमान करना चाहते हैं, कृष्ण के बैठने योग्य स्थान प्रस्तुत करना चाहते हैं, तो उनको अपने हृदय को गुंडीचा मंदिर की भांति उज्ज्वल स्निग्ध करना पड़ेगा। यह गुंडीचा मंदिर हमारे गुरु महाराज जी कहा करते थे और कुछ नहीं है, साक्षात साधक का हृदय ही है। ये जो गुंडीचा मंदिर है ये और कुछ नहीं है, ये साक्षात साधक का हृदय ही है। तो हमारे गुरु महाराज जी कहा करते थे, हम लोग तो मंदिर में गए, गुरु महाराज जी बता रहे थे। जब वो नए नए मठ में आए तो वो परम गुरु महाराज जी के साथ में गुंडीचा मंदिर महाजन करने जाते थे, तो गुरु महाराज जी बताते थे कि हमारे गुरु जी माने हमारे परम गुरु जी गुंडीचा मंदिर महाजन करते थे, किंतु मंदिर में ही महाजन करने के पश्चात बैठ करके गुंडीचा मंदिर महाजन का जो रहस्य है और हम साधकों के जीवन में ये गुंडीचा मंदिर मार्जन जो है ये कैसे प्रैक्टिकल रूप में हम साधकों के जीवन में ये गुंडीचा मंदिर मार्जन जो है कैसे प्रैक्टिकल रूप में संभव हो सकता है। श्रीला प्रभुपाद जी इस विषय में बड़ी सुंदर एक बात कहा करते थे। प्रभुपाद जी कहते थे असत के साथ में नॉन कोऑपरेशन करके, असत समझते जो महाराज जी बता रहे थे, जो कुछ भी भक्ति के प्रतिकूल है वो सब कुछ असत है, उस असत के साथ में नॉन कोऑपरेशन करके सत के साथ में कोऑपरेशन करना पड़ेगा। समझ आ रही तो बात? जो कुछ भी भक्ति के प्रतिकूल है वो सब असत है, उस सब असत के साथ में नॉन कोऑपरेशन करके जो सत वस्तु है जो भक्ति के अनुकूल है उसके साथ में कोऑपरेशन करना पड़ेगा। जब ये कोऑपरेशन हम करेंगे तब वास्तव में गुंडीचा मंदिर महाजन हमारे जीवन में प्रैक्टिकल रूप में संभव हो सकेगा। श्रीला प्रभुपाद जी इस विषय में भागवत का श्लोक बताया करते थे। दो बात प्रभुपाद जी कहते थे, यदि हम चाहते हैं हमारा हृदय जो है महाप्रभु जी के द्वारा मार्जित गुंडीचा मंदिर जैसा उज्ज्वल स्निग्ध हो जाए, हमको दो विचार को बड़े ध्यान पूर्वक अपने साधन काल में पालन करना पड़ेगा। प्रभुपाद जी कहते एक है विधि मूलक एक है निषेध मूलक, एक कार्य करना है दूसरा कार्य नहीं करना। प्रभुपाद जी बस बड़ी सरल सी भाषा में बताते हैं एक कार्य करना है दूसरा नहीं करना, क्या करना है और क्या नहीं करना। प्रभुपाद जी भागवत का एक श्लोक बताते थे, ततो दुसंगम उत्सृज्य सत्सु सज्जेत बुद्धिमान संत एवं सच्चिदंती मनोव्यासंगम उक्ति। सबसे पहले क्या करना है जो महाराज जी बता रहे थे ना, जो भक्ति के प्रतिकूल है ततो दुसंगम उत्सृज्य, उत्सृज्य माने उसको जड़ से उखाड़ करके फेंक देना पड़ेगा। जो कुछ भी भक्ति के प्रतिकूल है उसको जड़ से उखाड़ देना है। सत्सु सच्चेत बुद्धिमान, साथ साथ केवल अनर्थ निवृत्ति करेंगे, भक्ति के प्रतिकूल विषय को छोड़ देंगे
वो तो ज्ञानी लोग भी छोड़ते हैं अपना साधन करते हुए, थोड़ा सा जल दे दिया, मन की संतुष्टि मात्र है और कुछ नहीं है, ये तो करना ही करना है। किंतु इसके साथ में जो मूल बात है, जो प्रभुपाद जी कह रहे हैं, इन दोनों विचारों में जब तक हम स्थित नहीं होंगे, ये गुंडीचा मंदिर मार्गन प्रैक्टिकल हमारे जीवन में संभव नहीं होगा। इसलिए प्रभुपाद जी कहा करते थे, पीबंती जे भगवत आत्मा नाम सदाम कर्णामृतम श्रवण उपेशु संवृतम पुनंती जे विषय विदूषित आशयम भजंती तच्चरण सर्वरूहांतिकम। पीबंती जे भगवत आत्मा नाम सदाम, जो लोग अपने एक कान रूपी दोनों से, ये दोनों कान की उपमा दी गई दोनों से, जो लोग अपने इन कान रूपी दोनों से पीबंती जे भगवत आत्मा नाम सदाम कथामृतम श्रवण पुटेशु संवृतम, जो अपने कान रूपी दोनों से भगवान की कथा रूपी अमृत को नित्य निरंतर पान करते हैं, और केवल भगवान की कथा नहीं, सताम सताम माने जो भगवान के भक्त हैं, उन भक्तों की भी जो चरितावली को श्रवण करते हैं, ऐसे लोगों के साथ में क्या होगा, पुनंती ते विषय विदूषित आशय, विदूषित माने नाना प्रकार की कामनाएं वासनाएं आशय हमारे हृदय में भरी पड़ी है। तो जब साधुओं के निकट में वैष्णवों के निकट में बैठकर भगवान और भगवान के भक्तों की कथा रूपी अमृत का हम अपने कान रूपी भोगों से पान करेंगे तो क्या होगा, पुनंती के विषय विदूषित आशय, पुनंती हृदय में जितनी कामना वासनाएं हैं वो सारी क्या होंगी, पुनंती पवित्र हो जाएंगी, भूल जाएंगी, नष्ट भ्रष्ट हो जाएंगी। और क्या होगा, ये तो गौण फल है, ये तो गौण फल है, मुख्य फल क्या होगा, ब्रजंती तरण सरोरुहांतिकम, भगवान कृष्ण के चरणों में नित्य अवस्थिति हो जाएगी। और केवल नित्य अवस्थिति नहीं होगी, केवल नित्य अवस्थिति नहीं, भगवान हृदय में आकर अवरुद्ध हो जाएंगे। भागवत में बताया धर्म प्रोजित कई कत्र परमो निर्मत सरणाम सताम वैद्यम वास्तव मत वस्तु श्रुतम प्राप्त मूलनम श्रीमद भागवते महामुनि कृते किम अपरे ईश्वरा किम अपरे, और कुछ करने की आवश्यकता नहीं है, और इधर उधर दौड़ने की आवश्यकता नहीं है, कर्म के लिए ज्ञान के लिए कोई चेष्टा करने की आवश्यकता नहीं, किम अपर है, और कहीं इधर उधर मत दौड़ो, बस क्या करो इस भागवत धर्म का ही आचरण करो। भागवत धर्म क्या है, श्रवण कीर्तन, भगवान की कथा सुनना, भगवान की कथा कहना, यही श्रवण कीर्तन रूपी भागवत धर्म का यदि पालन करोगे तो क्या होगा, सद्दो हृदय अवरुद्धते, बड़ी शीघ्र भगवान हृदय में आकर अवरुद्ध हो जाएंगे। हम तो कृष्ण को बिठाने की व्यवस्था कर रहे हैं, भागवत तो कह रही है केवल बैठेंगे नहीं आकर हृदय में, सद्दो हृदय अवरुद्ध से आकर के अवरुद्ध हो जाएंगे, अटक जाएंगे कृष्ण, ऐसे अवरुद्ध हो जाएंगे इच्छा करने पर भी बाहर नहीं जा सकेंगे, इच्छा करने पर भी बाहर नहीं जा सकेंगे। बिलु मंगल जी वृंदावन जा रहे थे हैं, और वृंदावन जा रहे हैं, जाएंगे कैसे, उनके तो दोनों नेत्र नहीं है, अपने नेत्र फोड़ दिए, अपनी दोनों आंखें फोड़ दी, वृंदावन जाएंगे कैसे जाएं, उसी समय में एक बच्चा आ गया, बच्चा कौन है, कृष्ण आ गए, कृष्ण कहते बाबा बाबा वृंदावन जाओगे, आ जाएंगे कैसे जाओगे, देखिए कृष्ण क्या व्यवस्था करेंगे, हम ले जाएंगे। वो बच्चा क्या कह रहा है, हम ले जाएंगे। बिलमंगल जी ने पूछा तुम्हारा नाम क्या है, बच्चा कहता गोपाल। बिलमंगल जी उसके पीछे पीछे चल पड़े, अभी तक वो कृष्ण कृष्ण जप रहे थे, अब ये गोपाल के संग में गोपाल गोपाल जपने लगे। बिलमंगल जी के मन में आया ये कौन बच्चा है, ये कौन बच्चा है जिसके संग में मैं कृष्ण कृष्ण नाम छोड़कर गोपाल गोपाल नाम जपने लगा। तो बिलमंगल जी ने सोचा एक बार इसको मैं आलिंगन करूं, छूकर तो देखूं। जैसे ही छूने के लिए गए कृष्ण झट से अंतर ध्यान हो गए। बिलमंगल जी समझ गए ये कौन है, ये तो वही मेरे आराध्य देव कृष्ण है। तो बिलमंगल जी बड़े उच्च स्वर से कह रहे हैं, अरे मेरा हाथ छोड़ करके भाग गए हो, इसमें कोई पौरुष नहीं है, हृदय यदि निर्यासी, मेरे हृदय से यदि भाग करके दिखाओ तब मानू तुम्हारा कोई पौरुष है, मेरा हाथ छुड़ा करके भाग गए इसमें तुम्हारा कोई पौरुष नहीं। ऐसे भगवान हृदय में आकर सबको हृदय, ऐसे हृदय में आकर अवरुद्ध हो जाएंगे, इच्छा करने पर भी बाहर नहीं जा सकेंगे। ये गुंडीचा मंदिर मार्जन का वास्तव ऐसे, किंतु ये होगा कैसे, ये होगा कैसे, पीबंती जे भगवत आत्मा नाम सताम, और ये आत्मा नाम सताम ये भगवान की कथा जो है ना, इसको कैसे श्रवण करना, ऐसा नहीं बस परिक्रमा करने आए कथा श्रवण की वापस लौट गए भूल गई, नहीं अभी अभी सुना रहे थे ना भागवत का ये श्लोक, क्या करना पड़ेगा, नित्यम भागवत सेवा, नित्यम नित्य निरंतर भक्त भागवत और ग्रंथ भागवत की नित्य निरंतर सेवा करनी पड़ेगी। जब नित्य निरंतर सेवा करेंगे तो क्या होगा, भगवती उत्तम श्लोक है, भक्ति भक्ति नैष्ठिकी नैष्ठिकी भक्ति है, भविष्यवाणी कर रहे भक्ति यदि तुम करोगे तो क्या होगा, नैष्ठ
कृष्ण की भक्ति आ जाएगी हृदय में, कृष्ण आकर के ऐसे हृदय में अटक जाएंगे, इच्छा करने पर भी हृदय से बाहर नहीं जा सकेंगे। ये सब विचार हमारे रूपन दुर्वर ये गुंडीचा मंदिर महाजन के दिन हम लोगों को श्रवण कराया करते थे। इसमें प्रभुपाद जी कहा करते थे, भाई परिक्रमा करने आए हो, नवदीप की परिक्रमा हो, ब्रजमंडल की परिक्रमा हो, रथ यात्रा हो, हमारे परम गुरु जी कहते थे मैं वर्ष में 3 बार चाबी देता हूँ, 3 बार साधकों में 3 बार चाबी, एक बार नवदीप परिक्रमा के समय, एक बार ब्रजमंडल परिक्रमा के समय और एक बार रथ यात्रा के समय, ये 3 चाबी देता हूँ, जिससे मेरे आश्रित जन जो है ना संपूर्ण वर्ष उनका साधन भजन भली भांति चल सके। तो ये हमारे गुरुवर्गो के द्वारा विचार रूपी चाबी दी जाती है, हम यहाँ आकर चार्ज हो जाते हैं। तो चार्ज होकर के जाना है, प्रभुपाद जी कहा करते थे भावे छाप, थोड़ी सी भाव की छाप लेकर के जाना, ऐसे खाली हाथ मत चले जाना, बस गए थे समुद्र के किनारे चले गए, एक मंदिर गए, 2 मंदिर गए, ऐसे मत चले जाना, भाव की कुछ ना कुछ छाप लेकर जाना, ऐसा कुछ ले जाना हृदय में, हृदय बात हो जाए, ये कथा कीर्तन नित्य निरंतर श्रवण करने के लिए ना मिले, हृदय में व्याकुलता हो जाए, कब साधुओं के निकट में बैठकर हरि कथा श्रवण करने का, हरि कथा कीर्तन करने का सौभाग्य प्राप्त होगा। तो ये गुंडीचा मंदिर महाजन की बहुत सारे लीलाएं हमारे गुरु महाराज हम लोगों को श्रवण कराया करते थे। समय क्योंकि बीता जा रहा है, अभी हम पूज्यपाद महाराज जी के मुख से भी कुछ कथा श्रवण करने के सियाज यही कर रहे हैं। प्रेमानंदे क्या दंड है?
वैष्णव सेवा बोले तात्पर्य क्या है, बोले तात्पर्य है कहते कुछ कुछ व्यक्तियों को देखना तो बड़ी अच्छी तरह से भजन करते हैं, लेकिन कुछ कुछ व्यक्तियों को देखना भजन में मन ही नहीं लगता है, हरिनाम में भजन में मन ही लगता नहीं लगता। बोले क्यों नहीं मन लगता, बोले कारण है, बोले जब तक हमारी सुकृति नहीं हो पूर्व जन्म का, इसलिए जब तक जीवन में हमने कोई सुकृति अर्जन नहीं किया, गुरु वैष्णव की सेवा नहीं की है, ठाकुर को सेवा नहीं किया है भैया, तब तक इतने आसानी नहीं ये मान भगवान की भजन में लग जाए। चंचल ही मन कृष्ण प्रमाथि बलवत दृढ़, मन बड़ा चंचल है, बड़ा चंचल है, अभी सुकृति बनेगा तभी तो हम क्या कर सकते हैं, तभी तो हृदय को साफ होगा ना, तो साफ नहीं हो सकती, इसलिए क्या करो, बोले वैष्णव का सेवा करो। जैसे श्री रघुनाथ दास गोस्वामी को महाप्रभु दंड दिया, बोले तू चोरा हो, महाप्रभु मेरे संपत्ति है, निताय करुणा हवे ब्रजे राधा कृष्ण पावे, है ना निताय विनय भाई राधा कृष्ण पाए नाई दृढ़ करी धर निताय पाए, अतः तुम मेरे को अवज्ञा करके संपत्ति मेरी संपत्ति राधा गोविंद महाप्रभु बिना बोले तुम बारंबार महाप्रभु के पास में जाते हो और उनको पकड़ पकड़ ले आते हो, बोले क्या करो दंड दूंगा, क्या वैष्णव सेवा, वैष्णव का सेवा करो, तुम जब वैष्णव सेवा करेंगे फिर क्या होगा, हमारे कुछ संस्कार बने, इसलिए शास्त्र में नियम बताया हम जितने पैसा कमाते हैं ना सब चीज को अपना भोग में मत लगाया करो, अगर अपना खाओगे पियोगे स्वयं अचेतन से रहोगे फिर तुम्हारी कल्याण कैसे होगा, इसलिए शास्त्र में बताया कम से कम 1/4 नहीं तो 10% पैसा को बचाओ, वो पैसा बचा कर क्या करो, इसको गुरु वैष्णव की सेवा में लगाओ, अपना सेवा मत लगाया करो, अपना सेवा में सब लगाए रहे, इसलिए कुछ पैसा को क्या करो वैष्णव की सेवा में लगाओ, तो संचय करो, क्योंकि भजन में मन नहीं लग रहा है, क्यों नहीं लग रहा है, संस्कार नहीं है, संस्कार नहीं है, क्योंकि अभी संस्कार किस चीज में सारी एनर्जी पैसा में लगाते, पैसा में लगाओ पैसा कमाने में 8-10 घंटा काम करेंगे, लेकिन जहां हम एनर्जी लगाए अगर वह कुछ वस्तु अगर गुरु वैष्णव की सेवा में लगेगा तो फिर ये संस्कार बनेगी, इसलिए मेरे जो गुरुदेव श्री सिद्धार्थ गोसाई महाराज वो एक ही बात कहते थे, हमारे गुरुदेव तेरी एक ही कथा बोलते जन्म की बोलते थे जेको न भावे गुरु वैष्णव अगर लाभ किए हो जेको न भावे मिले मिसे एक जीवन मठवास काटाओ, मठवास काटाओ के न मठे जे आरती होचे कीर्तन होचे हरि कथा होचे तार भराटा संस्कार तैयारी होचे, संस्कार यदि ना था कि तुम्हें जाति करना भजन हुआ तो साधारण नहीं, गुरुदेव बोलते जेको न भावे एक जीवन मठे गुरु वैष्णव दे शासन के ग्रहण करे एक जीवन मठवास काटाओ संस्कार तय होले तब आगे ये संस्कार से भक्ति धीरे धीरे बाढ़ते थे, भक्ति को कम है ना, इतने मीरा बच्चे दीन दीन बढ़त सवाय है, इसलिए भक्ति बढ़कर के प्रकट होती है, भक्ति कभी कम नहीं होती, भक्ति हर जीवन में बढ़कर के प्रकट होती है, इसलिए क्या करो वैष्णव का सेवा करो, वैष्णव सेवा करनी चाहिए, छाड़िया वैष्णव सेवा निस्तार बेचेवा, वैष्णव का सेवा छोड़कर किसके निस्तार नहीं होता है, इसलिए महाप्रभु विशेष करके दो बात ऊपर बहुत जोर दिया है, केवल से वैष्णव सेवन नाम संकीर्तन दुई कर शीघ्र पावे श्री कृष्ण चरण, एक एक है वैष्णव का सेवा करो और जो दूसरी चीज है नाम करो, महाप्रभु ये दो चीज के ऊपर बड़ी जोर दिया है, तब उन्होंने दंड दिया वैष्णव सेवा करना, दूसरी चीज महाप्रभु के मंदिर साफ कर रहे थे लेकिन इस साफ करते समय क्या कर रहे थे, इधर उधर की बात नहीं कर रहे थे, अगर घड़ा दो ना बोले कृष्ण कृष्ण, झाड़ू दो तो कृष्ण कृष्ण, कोई चीज मगाओ तो कृष्ण कृष्ण, तब श्री जीव गोस्वामी कहते हैं भक्ति संदर्भ में जीव गोस्वामी कहते हैं जो कलियुग में जो कुछ करो अगर हरिनाम संकीर्तन को साथ में नहीं करोगे तो सब के सब निष्फल हो जाएगा, इसलिए सकल साधन से रहते यही पंचांग कृष्ण प्रेम उपज ज्ञान अल्प संग, किंतु प्रत्येक अंग को साथ में जो भागवत श्रवण उसको साथ में नाम को जोड़ना पड़ेगा, साधु संग नाम जोड़ना पड़ेगा है, इसलिए जो कुछ करते हैं
अगर उसको साथ में हरि नाम को जोड़ना पड़ेगा, हरि नाम का प्रति जोर देना पड़ेगा। इसलिए श्री चैतन्य महाप्रभु कहते हैं, प्रभु बोले पहला यही महामंत्र और यहा जप दिया सबे करिया निर्बंध। मैंने जो तुमको ये हरिनाम दिया है उसको नियम करके करो, संख्या पूर्वक करो। है जब इच्छा हुआ कुछ कर लिया, नहीं तो माला जहाँ के ढंग लटक रहा है, माला देखने से कारण आ चे और माला में हाथ दीछे ना अरे इंदूर करो जो बास कर दूर चे बना दूर ऐसे ने इसे ऐसे ने की करता है हरि नाम के नियम ही तो करता है नियम करे महाप्रभु बोल से नियम करे कर रहे अरे कहने भक्ति में ठाकुर का नियम माने की महाप्रभु बोल से ना यदि कर 100,000 हरि नाम ना करे तो हाथ से देवा भी हाई ना है महाप्रभु बोल 100,000 यदि 100,000 ना कर दे बारे कम से कम 16 माला तो यदि एक दिन यदि लक्ष्य प्रति ना हो तो काली सारे दिन तो कम से कम लक्ष्य प्रति बदल जाए ऐसे 16 माला तो करता है देखो ना ऐसे इसलिए महाप्रभु क्या कहते हैं यह जब किया सब करिया निर्बंध और यह नित्य सर्व सिद्धि हाईवे सवार और सर्व घना बोलो ये दिव्य नाहिया। मैंने जो नाम दिया इसको नियम से करो और इसी हरि नाम से क्या होगा सर्व सिद्धि मतलब भगवत प्रेम भगवत प्राप्ति। इसी हरि नाम से तुमको भगवत प्राप्ति होगा। इसलिए श्री चैतन्य महाप्रभु अपना परिकरों को लेकर के कौन सा सेवा मांगा बोले झाड़ू लगाने का सेवा। बोले झाड़ू लगाने का सेवा क्यों मांगे, लेकिन हम लोग देखना हम लोग कौन सा सेवा करते हैं करना चाहते। बोले झाड़ू लगाने का, झाड़ू लगाने का काम करेंगे हम तो बड़ा सेवा करेंगे, पूजा सेवा करेंगे हम, भैया हम झाड़ूदार का काम नहीं करेंगे। उस बात से तो हमारे सबको बड़ा सेवा चाहिए, झाड़ू लगाओ छोटो काज के कर दो। किंतु देखो ये झाड़ू लगाने का सेवा का कितने महत्व है, ये झाड़ू लगाने का सेवा की कितने महत्व है। इसे झाड़ू लगाने के लिए जब श्री चैतन्य महाप्रभु पुरी में आए, जब उन्होंने प्रताप रुद्र को उन्होंने बोले मैं दर्शन करना चाहता हूँ, महाप्रभु ने दर्शन नहीं किया, तुम विषय हो हम दर्शन नहीं देंगे, उन्होंने मना कर दिया। लेकिन जब महाप्रभु दर्शन करने आए, क्या दर्शन करने के लिए, रथ यात्रा दर्शन करने के लिए आए, देखा स्वयं गजपति महाराज अपना सारे राज पोशाक को उतार करके मेन रोड के ऊपर में झाड़ू लगा रहे हैं। महाप्रभु इतने प्रसन्न हो गए, बोले उत्तम हरिया कर अधम सेवक अतएव तुम ही हो जगन्नाथ रे कृपा भाजन, कहां तुम इतने बड़े राजा और कहां झाड़ूदार का काम कर रहे हो, तुम सचमुच से भगवान की कृपा के पात्र हो। देखो इसका फल दो फल उनको मिला, क्या फल मिला, जब महाप्रभु सात दल में कीर्तन हो रहा था, सात दल में कीर्तन हो रहा था अलग अलग, लेकिन केवल श्री प्रताप रुद्र महाराज ने देखा महाप्रभु हर दल में एक एक रूप धारण किए हुए। उस वचन तो इन्हें प्रत्येक दल के श्री चैतन्य महाप्रभु दर्शन करते बचे। आज क्यों दर्शन करते बारनी, क्यों तक दर्शन करते बारनी, तेरे सार्वभौम बोलचना में की देखी बल्कि देखो, बोले प्रत्येक सात दल महाप्रभु बोले आमार तो देखते बची ना, बोले देखो महाप्रभु तुम्हारे हृदय से कृपा करे छे, हैं केना तू वैष्णव तेरे सेवा कर वैष्णव रे सेवा कर देते ने महाप्रभु ऊपर थे के तो बोलो तुम्हारे दर्शन कर बना कृपा कर बना ये तो हृदय थे के तुम्हारी कृपा कर जी करना एटा हमारा देखते बात छ तू भी देखते बात माने की तुम्हारे ऊपर महाप्रभु डायरेक्ट कृपा तुम्हारे ऊपर आ छे महाप्रभु तुम्हारे पर कृपा है। एक दूसरा फल क्या मिला, जब श्री चैतन्य महाप्रभु जगन्नाथ रथ को सामने लेते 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 बीच में जो जगन्नाथ वल्लभ काठी का वहीं पर तीर रथ खड़ा हो जाता है और वहीं पर से चैतन्य महाप्रभु राधा जी की भाग में वहीं पर एकदम बेहोश होकर पड़े रहते हैं, वहीं बेहोश होकर पड़े रहते महाप्रभु राधा जी को भाग में। इतने में जितने महाप्रभु का भक्त लोग थे ना प्रताप रुद्र को बुलाया जल्दी जल्दी आओ और ये राज वेश को परित्याग करो, परित्याग करते हुए एक धोती पहनी करके महाप्रभु के चरणों की सेवा करो और सेवा करते करते गोपी गीत गाओ। जब उन्होंने गोपी गीत को गाते गाते जब उन्होंने बोले बोले तब कथा अमृतम ताप्त गिरी बनाम कभी भी बोले ना
महाप्रभु इतने प्रसन्न इतने खुश हो गए, आज उनको हाथ बंद किए हुए हाथ खोल नहीं रहे, क्यों? राजा को कृपा नहीं करेंगे, बोले ना दर्शन नहीं मिला, खोल कर कैसे दर्शन करेंगे, इसलिए महाप्रभु क्या पता नहीं, इसलिए महाप्रभु क्या किया, उनका हाल ही नहीं। बोले गुरी राजना जगत में सबसे बड़ा दान कौन कौन है, जो कृष्ण कथा को जो दान करते हैं वो जगत में सबसे बड़ा दानी, और महाप्रभु उनको आलिंगन किया है, और प्रताप रुद्र जीवन धन्य हो गया, महाप्रभु मेरे को आलिंगन किया है, आलिंगन किया है, क्यों? ये झाड़ू जो लगाएगा ना, इसलिए हमारे गुरु जी के मंदिर में अपना जाने प्रथम एकांत की बात है ना, प्रथम गुरुदेव की बोले मंदिर परिष्कार करो, झाड़ू लगाओ मंदिर, तो झाड़ लगा मेरे मंदिर है कि तुम्हारे हृदय झाड़ लगी जाए, ऐसे हमें जो प्रश्न लेना हमें जो नाथ मंदिर परिश्रम करता हूँ एक उठान का तो बहुत ही बहुत बहुत पाथर हो गई, तुम पाथर चिलोना है पाथर चिलोना एक मंदिर की बोलते हैं मंदिर परिश्रम करो, हम एक मंदिर की परिश्रम करते करते हम की करता इस श्लोक देवल लिखा है ना, इस श्लोक में लिखा है मंदिर परिष्कार करता हूँ, श्लोक मुखस्त करता हूँ, चेत दर्पण मार्जन चेत दर्पण मार्जन, बसे कखनो बसे कखनो श्लोक मुखस्त करते नहीं तो सेवा करता हूँ, समय था तो नहीं खाने है, मैं जब इसी मंदिर में सबसे पहले आया हूँ, मैं जब ये मंदिर को गुरु जी बोली ये मंदिर को तुम साफ करना, मैं साफ करता था मंदिर को, लेकिन मेरे मंदिर में इच्छा होता था हरी कथा सीखू, सब लोग हरी कथा यहाँ बोलते हैं, लेकिन समय नहीं, बहुत सारी सेवा करना पड़ता था, मार्केटिंग करना, फूल तोड़ना और बर्तन साफ करना, बहुत सारी सेवा थी, नहीं समय नहीं होता था, मैं क्या करता था ये मंदिर साफ करता था, ये श्लोक है ना चेत दर्पण माध्यम भव मा दवागी पाच बैगम मनस क्रोध बैगम, मैं मंदिर साफ करते करते श्लोक याद करता था, ऐसे मैंने श्लोक सेवा करते करते यहाँ पर मैंने सीखी है, और जब मैं पहले मंदिर में आया हूँ हमारे भक्ति रत्न सागर गोस्वामी महाराज वो मेरे को बड़ा प्रेम करते थे, बढ़िया स्नेह करते थे, और हमारे श्री भक्ति संबल महाराज है ये पहले इसी मंदिर में रहते थे, मेरे को बड़े प्रेम करते थे, गुरी महाराज मेरे लिए कपड़ा ले आना, मेरे लिए बच्चा में बचपन में आते थे 14 साल में आया मेरे लिए प्यार ले आते थे, प्यार पहले प्यार पहले लगता था क्योंकि मैं छोटे बचपन में यहाँ पर आया हूँ, इसलिए सागर महाराज को गुरुदेव ने एक स्वेटर दिया था, बड़े कीमती स्वेटर था, लेकिन महाराज मैंने क्या किया मेरे को स्वेटर ला कर दे दिया, बोले तुम इसको पहना करो, और जब इन्होंने गुरु जी जब कलकत्ता में रहते थे तब गुरु जी ने सागर महाराज जी उन्होंने गुरु जी को पास लेकर पत्र लिखे हैं, पत्र लिख करके बोले आप आकर के रसानंद को जल्दी जल्दी आप दीक्षा मंत्र दे देना, जल्दी जल्दी दीक्षा मंत्र दे देना, गुरु जी सुनकर तो बोले क्योंकि सागर महाराज बहुत सेवा करते थे, ये मंदिर को चलाना इतना आसान बात नहीं, बहुत परिश्रम करते थे, खाली दो मुख में जा जाकर गेस्ट हाउस में उन्हें एक एक रुपया दो दो रुपया की भिक्षा करके ये मंदिर को बड़े कष्ट से उन्होंने चलाया, क्योंकि पहले ये मंदिर चलाना गुरुदेव को बना दिया लेकिन चलाएगा कौन, महाराज बहुत कष्ट करके अक्लांत परिश्रम करके, और चावलों का जो उसमें जो एक एक जो धान होता था ना छीटा वाले उसको भी अलग रखते, उसको कूट कूट करके वहां से भी चावलों को निकाल करके एक वस्तु कहीं भगवान की सेवा की वस्तु नष्ट नहीं हो जाए, इन्होंने एक भी चीज को उन्होंने ध्यान दिया है, ध्यान दिया। एक बार महाराज जी देखो उन्होंने ब्रह्मचारी के लिए क्या सिखा दिया, एक दिन देखा महाराज जी यहाँ पर जो एक पैसा खर्चा होता नहीं, हमारे गुरु का निर्देश है ब्रह्मचारी लोग सुन लो, एक पैसा भी इधर उधर नहीं होनी चाहिए क्योंकि गुरु वैष्णव की सेवा के लिए पैसा आता है, इसलिए उन्होंने एक एक पैसा को लिख करके कलकत्ता भेजते थे। एक दिन हमने देखा महाराज जी पांच पैसा की मिश्री उन्होंने लिखे, मैंने कहा महाराज जी क्या लिखे पांच पैसा का, उन्होंने मिश्री खाए भिक्षा करने के लिए गए धूप में पांच पैसा कोई मिश्री खाए, बोले पांच पैसा कोई मिश्री खाने का चीज लिखने का चीज है, बोले नहीं गुरुदेव ने बताए जो लोग ये भिक्षा की वस्तु देते हैं वो ठाकुर जी की सेवा के लिए देते हैं, हमारी सेवा के लिए नहीं, अगर ये कहीं अगर असल व्यवहार होगा तो उसका कैवल्य हमें देना पड़ेगा, एक पैसा भी हमें बर्बाद नहीं होना चाहिए, इसलिए पांच पैसा भी मिश्री भी खाते थे उसको वो लिखते थे महाराज जी, और बड़े वैराग्य हम कहते हैं ना महाप्रभु भक्त जग तो वैराग्य प्रधान जहा देखी तुष्ट गौर भगवान है, इसलिए हम श्री महाराज जी जाते हैं बड़े वैराग्य हम देखते थे, एकदम कैसे ठंडी का समय में कोई बढ़िया कपड़ा नहीं जो बोरी होता है ना बोली समझ लो बस्ता
महाराज क्या करते हैं, यहाँ पर बोरी बिछा करके, बस्ता बिछा करके उसको ही कभी कभी शरीर में ओढ़ लेते थे, उसको ही ओढ़ लेते थे। मतलब इतने बैराग्य पूर्व में महाराज ने अपना जीवन को बिताया। इसलिए आज एक दिन उन्होंने इसी मटका कौन है, आचार्य बने। इनके ताली बजा दो। भक्ति रंजन सागर गोस्वामी महाराज की जय। भक्ति सबलपुरी महाराज की। ये दोनों महाराज ने मेरे को बहुत स्नेह दिया। मैं जब बचपन में आया दोनों महाराज इतने मेरे दुश्मन और मुनि महाराज।